हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं दीपक कुमार अपने चैनल उस्ताद जी टेक्निकल में आपका स्वागत करता हूं। तो आज के लिए जो आपकी वीडियो लाया हूं मैं, वो बहुत ही इंटरेस्टिंग रहने वाली है। मैं आपके लिए जो वीडियो लाया हूं वो मेरे एक फ्रेंड के थ्रू आई है, जो इसका टॉपिक है। तो उसमें मेरे दोस्त ने पूछा था मेरे से कि यार जब मैं इंजन ऑयल चेंज कराता हूँ और डालते ही मेरा तेल काला पड़ जाता है। तो उसी के लिए मैंने वीडियो बनाई है कि दोस्तों, जब भी आप अपनी बाइक का तेल निकलवाते हैं तो तेल निकलवाने से पहले आप गाड़ी को 2 मिनट गर्म कर लें, मतलब स्टार्ट कर लें। जब आपकी गाड़ी गर्म हो जाए तो उसके बाद ही तेल निकलवाएं। दूसरी चीज इसमें क्या हो सकती है, दूसरी चीज इसमें यह है, आपने देखा होगा मार्केट में इंजन फ्लश करके केमिकल आता है जो आपके इंजन में मिलके उसको फ्लश करने के लिए होता है। अगर आप पे नहीं अवेलेबल हो रहा है, वैसे वो होता काफी कॉस्टली है, 150-200 रुपये के आसपास का आता है और इतना इफेक्टिव होता भी नहीं है। तो मेरे हिसाब से तो आप क्या कर सकते हैं, आपको 50 रुपये का डीजल खरीदिए और पहले तो क्या करिए, अपनी गाड़ी को गर्म कीजिए और सारा तेल ड्रेन कर दीजिए। फिर उसके बाद में 50 रुपये का डीजल मंगाइए, डीजल अपने गाड़ी में डाल दीजिए और अपनी गाड़ी का स्पार्क प्लग खोल दीजिए और 5-6 किक मारिए और गियर पर डाल दीजिए, ताकि जो आपका इंजन में कचरा वगैरह है और जो भी उसमें गंदगी वगैरह रह जाती है वो सारी डीजल से घुल सारे आपका ड्रेन हो जाएगी, नीचे से निकल जाएगी। तो जो आप तेल डालेंगे उसकी जो लाइफ होगी वो लाइफ भी आपकी उसकी बढ़ जाएगी और जो उसकी परफॉर्मेंस होगी वो भी काफ़ी अच्छी हो जाएगी, तेल की लॉन्ग टर्म तक चलेगा। बेसिकली होता क्या है, आप इंजन ऑयल उसमें डालते रहे हैं और वो पुराने तेल के साथ मिक्स हो जाता है, जो भी उसमें मेटल के पार्टिकल्स होते हैं वो सब घुल जाते हैं। तो उसकी जो काम करने की पावर होती है, जो उसकी क्षमता होती है वो कम हो जाती है, वो इतना इफेक्टिव नहीं रह पाता। तो इसमें यही करना चाहिए कि डीजल आप डाल दें और 5-6 किक मार के उसको ड्रेन कर दें, तो आप देखेंगे कि सारा जो पुराना तेल है वो उसके थ्रू वापस निकल के आ जाएगा। जो भी इंजन के अंदर कचरा वगैरह है वो सब वापस निकल के आ जाएगा। अच्छा, एक चीज़ और मैं जो ऑब्जर्व कर रहा हूँ अपने दोस्तों में, जो मेरे मैकेनिक भाई लोग हैं उनको मैंने करते देखा है ये तरीका, जो कि बहुत गलत है। कहना तो नहीं चाहिए, मगर जो गलत है वो बताना मेरा फर्ज है आप लोगों को। इसमें ये चीज़ मैंने ऑब्जर्व करी है कि जो मेरे मैकेनिक भाई लोग हैं वो इंजन के अंदर पेट्रोल डाल के उसको फ्लश कर रहे हैं, जो बहुत ही गलत है और इंजन को बहुत हार्मफुल रहता है। इंजन में नॉइज जनरेट करता है। होता क्या है, आप पेट्रोल डालते हैं, पेट्रोल थोड़ा उसकी जो प्रॉपर्टी है रफ होती है, तो आप उसको बेरिंग वगैरह के अंदर जैसे ही पेट्रोल जाता है तो उसके अंदर जो भी उसका लुब्रिकेशन वगैरह होता है वो सारा निकल जाता है। जिससे क्या होता है, आप जैसे ही सारा फ्लश कर देते हैं पेट्रोल के थ्रू, फिर उसके बाद इंजन ऑयल डालते हैं। इंजन ऑयल इतनी देर में पहुंचता है जितनी देर में आपका बेरिंग कई राउंड ले चुका होता है। तो उससे क्या होता है, जो उसका लाइफ होती है ना बेरिंग की, वो लाइफ कई गुना तक कम हो जाती है, जल्दी खराब होता है। और भी मैंने कई बाइकों में इसी सब चीज़ करते देखे हैं। करने के बाद में आपकी बाइक की जो साउंड है वो साउंड भी काफ़ी हद तक चेंज हो जाएगी। आप उसको चेक करेंगे ना अपनी गाड़ी को, अगर पेट्रोल से फ्लश करके, तो आपकी गाड़ी में सहसे की आवाज़ बढ़ जाएगी। जब भी आप स्टार्ट करेंगे, जैसा आपने पल्सर में देखा होगा या और भी एक्टिवा वगैरह में देखा होगा फ्लश करते, तो उसमें सहसे की आवाज़ बढ़ जाएगी और वो फिर कम नहीं होगी, बंद नहीं होगी, वो बढ़ती ही जाएगी। और लास्ट में अगर आपको फिर अपने इंजन के बेरिंग जो भी फॉल्टी होगा वो चेंज कराना पड़ेगा। वो होता इसीलिए एकदम से आपको पता नहीं चलेगी चीज़ कि आपने आज पेट्रोल से फ्लश किया और कल खराब हो गया, ऐसे नहीं पता चलेगा। इसमें आपको महीने, 2 महीने या 6 महीने के बाद भी ये प्रॉब्लम आपके साथ आ सकती है। तो कोशिश करें कि अगर आप फ्लश करते हैं तो पेट्रोल का यूज़ तो बिल्कुल ही ना करें। अगर आप कर सकते हैं डीजल का इस्तेमाल कर लें, नहीं तो तारपिन का तेल का इस्तेमाल कर लें। ये दोनों में लुब्रिकेशन रहता है, चिकनाहट इनमें थोड़ी होती है, इतना रफ नहीं होता है पेट्रोल के मुताबिक, तो इससे इंजन में इतना नुकसान नहीं होता है। और बाकी ये जो साफ़ सफाई के लिए आपका इंजन बिल्कुल अंदर से साफ कर देगा। तो आप इंजन ऑयल ड्रेन करते हैं, तो इंजन ऑयल को ड्रेन करने से पहले आपको 2 मिनट स्टार्ट करनी है, गाड़ी पूरी तरह से गर्म करनी है। गर्म करने के बाद दोस्तों क्या होता है, इंजन ऑयल पतला हो जाता है और सारा इंजन ऑयल आपका इजीली ड्रेन हो जाएगा। तो उसके बाद में आप थोड़ा सा आधा लीटर डीजल डाल के उसमें 2-4 किक मार के उसको ड्रेन कर दें। ये बहुत बेस्ट तरीका है और मैंने करके भी देखा है। तो दोस्तों, जैसा कि आपने मेरी इस वीडियो में देखा होगा कि मैंने आपको बताया कि इंजन ऑयल को किस तरह से निकालना है और किस तरह से इसको साफ रखना है अपने इंजन को। तो काम तो वैसे भी आप रोजमर्रा की जिंदगी में करते ही हैं, रोज करते हैं, अच्छे से करते हैं बहुत, मगर ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो आपके काम को और अच्छा बनाती हैं। तो इन्हीं चीज़ को फॉलो करिए। मैं आपके लिए बहुत यूजफुल टिप्स लाता रहूँगा। आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अपने वैल्यूबल कमेंट देना मत भूलना। बाकी और भी दोस्तों को आपका सवाल रहता है तो मेरे कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं, मैं उसका जवाब आपको जरूर दूंगा।